वेलकम टू आवर चैनल गाइस। आज हम एक स्पीकर का रिव्यू करने वाले हैं। अंदर पता चलेगा कौन सी कंपनी का है। ओके, सो ये अमेजोन से हमारा पैकेट आया है। लेट्स सी, ऑलरेडी मैंने खोल के रखा है। ओके, सो लेट्स सी, हम लोग देखते हैं क्या है। ओके, सो ये रहा हमारा प्रोडक्ट। अमेजोन वाले भैया ने अच्छा सा पैकिंग करके दिया था। ये हमारा बोल्ट का ऑडियो स्पीकर है। ओके, ये हमें अमेजोन में मिला है 999 में। 1 ईयर वारंटी विद बिल्ट इन माइक, एक्स्ट्रा बास एंड बहुत कुछ है। लेट्स सी, देखते हैं क्या पैकेजिंग देखेंगे हम लोग। सो थोड़ा चीप है पैकेजिंग। ओके, ओपन द प्रोडक्ट। ये बॉक्स ओपन होते ही हमें मिलता है हमारा स्पीकर। इसके हम देखते बाद में कुछ गाइडलाइंस मिलती है यहाँ पे। ये कुछ गाइडलाइंस है, बोट ऑडियो और XYZ। और यहाँ पे हमें मिलते हैं वारंटी कार्ड्स, एक्चुअली 2 वारंटी कार्ड्स, 2 वारंटी। यहाँ पे मिलते हैं 2 वायर्स। ये तो ऑक्स है। ओके, और ये है चार्जिंग के लिए। चार्जर इन्होंने मोस्टली नॉर्मल पिन ही दिया है, लाइक टाइप सी तो है नहीं। ओके, कूल। और 999 में आपको चाहिए क्या? सो इसको करते हैं हम लोग साइड में फिलहाल के लिए, और आते हैं मेन प्रोडक्ट पे। और ये है हमारा प्रोडक्ट का फर्स्ट व्यू लुक। ओके, बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक है, नॉट लाइक गुड, लाइक थोड़ा प्रीमियम लगता नहीं है एक्चुअली। सो ये है, बहुत कुछ माइनस पॉइंट्स भी है इसमें। ओके, आउटपुट पावर 5 वॉट, इनपुट पावर 5। ओके, नाइस। एक्चुअली होल्ड करने के लिए कोई हैंडल नहीं है, इसको कवर करने के लिए कोई रबर का कैप नहीं है, ओपन ही है। और ये है चार्जिंग के लिए, ये ऑक्स के लिए। यहाँ से हमारा स्पीकर ऑन होगा। ब्लूटूथ मोड, होल्ड करके रखना पड़ता है। और यहाँ पे ARC speaker has now been connected. ओके, यहाँ पे माइनस प्लस दिया है। अगर आप नेक्स्ट सॉन्ग प्ले करना चाहते हो तो प्लस सिंगल टैप, बैक जाना चाहते हो तो सिंगल टैप। अगर वॉल्यूम अप एंड डाउन करना है तो प्लस होल्ड करना पड़ेगा फॉर अ सेकेंड। M फॉर मोड्स चेंज कर सकते हो, लाइक ब्लूटूथ टू ऑक्स, ऑक्स टू ब्लूटूथ। और ये वाला जो की दिया है बटन लकी, इससे मोस्टली लाइक आप कॉल पिकअप कर सकते हो। ये जो यहाँ पे छोटा सा दिख रहा है डॉट, ये एक्चुअली माइक है, विच इज हेल्प यू टू लाइक बात कर सकते हो आप उससे। आपको फ़ोन उठा के कान पे लगने की ज़रूरत नहीं। ठीक ठाक। तो चलिए इसमें एक सॉन्ग प्ले करके देखते हैं कैसा है इसका बेस एंड वॉल्यूम। ओके, लेट्स ट्राई। तो अभी हम इसका साउंड वगैरह चेक करते हैं। ओके, हिंदुस्तान की जनता अपन को अब रब से और कुछ नहीं मांगता। घंटी बजे, जिंगल जिंगल। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का धमाके लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।